हर चीज आपको आशीर्वाद दे। अगर आप जाकर एक पेड़ के नीचे बैठें तो पेड़ आपको आशीर्वाद दे। ऐसे जीने का एक तरीका मौजूद है। यही साधना है। साधना इसी के बारे में है, इतना ज्यादा तालमेल में होना। चाहे वो एक जानवर हो या पक्षी या पेड़ या घास का तिनका हो, वो सभी खुद ही आपसे निकटता महसूस करें, आपकी तरफ से नहीं। और वो आपके लिए जो बेहतरीन हो सके वो करें। कुछ लोग कहेंगे ये बकवास है, ऐसा कोई विज्ञान नहीं है। वो सोचते हैं कि विज्ञान प्रयोगशाला में होता है। विज्ञान सृष्टि में हो रहा है। आपने बस कुछ चीजें देखी हैं, किसी ने सब कुछ नहीं देखा। आपने कुछ ही चीजों पर ध्यान दिया है और आप उसे विज्ञान कहते हैं। लेकिन यह हो रहा है, जीवन घटित